हाय फ्रेंड्स। जैसा कि हम देख रहे हैं कि दिल्ली में बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन हो रहा है इस टाइम, और वो भी लोअर एटमॉस्फेयर में है जहाँ सबसे सबसे ज़्यादा एक्सपोजर है। तो हम लोग गवर्नमेंट पे डिपेंड रहें और किसी और एजेंसी पे डिपेंड रहें कि वो इस पॉल्यूशन को दूर करें, तो बेहतर है कि हम अपने लिए खुद कुछ करें। तो जैसे कि मार्केट में बहुत सारे एयर प्योरीफायर्स आते हैं, लेकिन वो बहुत महंगे होते हैं। 12-12, 13-13 हज़ार स्टार्ट है, उसके बाद 20-20 हज़ार तक के एयर प्योरीफायर्स हैं। लेकिन ये हर एक के लेने की बस की बात नहीं है। लेकिन हाँ, कुछ लोगों ने अपने घर में वैक्यूम क्लीनर्स ज़रूर रखे होंगे। तो मैंने आज ये एक सोचा कि क्यों ना हम वैक्यूम क्लीनर को एक एयर प्योरीफायर में कन्वर्ट करके एटलीस्ट उन लोगों को जिनके पास वैक्यूम क्लीनर है, उन लोगों को बेनिफिट दें। उनको हम ये बताएं कि हम इसको कैसे जो है एयर प्योरीफायर बना सकते हैं। तो आप देखेंगे न्यूज़ में जो है 24 घंटे जो है यही खबर आ रही है कि दिल्ली में बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन है। तो ये किस तरीके से मैंने इसे एक एयर फिल्टर में कन्वर्ट किया मैं आपको बता देता हूँ। ये हमारा एयर प्योरीफायर है, जिसके अंदर ये पोर्शन जो है ये सक्शन के लिए होता है, इसमें एयर सक करता है। और यहाँ पर आप देखेंगे बैक साइड में ये जो है ये एयर ब्लो करता है, और इसके अंदर ये इस तरह का एक बैग रहता है जिसके अंदर सारा डस्ट आप कलेक्ट करते हैं। तो इसको आप चाहें तो आप इसके अंदर एक्टिवेटेड कार्बन भर सकते हैं। मैं आपको वैसे बता दूं कि फ़िल्टर के अंदर वैसे 7 स्टेज फ़िल्टर होता है, लेकिन उसमें जो मेन फ़िल्टर का काम होता है, एक तो हैपा फ़िल्टर रहता है जो आपका PM1, PM2.5 एंड PM10 को फ़िल्टर करता है। इसके अलावा इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर्स होते हैं, जो जितने भी इलेक्ट्रोस्टैटिक पॉल्यूशंस होते हैं उनको आप डिपॉजिट कराते हैं। उसके अलावा एक एक्टिवेटेड कार्बन और एक सेडिमेंट बैग होता है। तो एक्टिवेटेड कार्बन में क्या होते हैं, जितने भी सॉक्स नॉक्स की या जो हैवी मेटल्स की गैसेस वगैरह रहती हैं, वो सारे के सारे जो है एक्टिवेटेड कार्बन में एड्जॉर्प्शन के थ्रू, सरफेस एड्जॉर्प्शन के थ्रू वो है सारे रिमूव करते हैं। लेकिन ये सभी क्रिएट करना तो अभी यहाँ इसमें पॉसिबल नहीं है। लेकिन हाँ, वी कैन डू वन थिंग, इस बैग के अंदर हम एक्टिवेटेड कार्बन को फिल कर दें, और एक्टिवेटेड कार्बन को फिल करके इस बैग में यहाँ आप देखेंगे, ये आप देख रहे हैं इस तरह से, ये मैंने इसमें ये एक अरेंजमेंट किया है। ये आप देखेंगे इसको, ये स्पंज है और ये एक कॉटन का कपड़ा है। आप देखेंगे यहाँ से जब हम इसको चालू करते हैं, मैं आपको लगा के दिखाता हूँ। पापा बहुत बढ़िया। आप ये देखिएगा, ये सक कर रहा है और यहाँ से हवा ब्लो कर रही है। तो मैंने इसको कन्वर्ट किया है, इस पे आप एक्टिवेटेड कार्बन फिल कर सकते हैं, और एक्टिवेटेड कार्बन फिल करके इस बैग को इसमें आप लगा करके, और इसके नीचे ये आप देख रहे हैं स्पंज है, काफ़ी अच्छी हैवी डेंसिटी और थिकनेस का स्पंज है, और इसके ऊपर कॉटन है। ये कॉटन क्लॉथ को हम गीला कर लें ताकि जो भी एयर इसके अंदर से फिल्टर होके जाए, उसके अंदर जो भी गैशियस जो पार्टिकल्स हैं वो सारे इस पर डिपॉजिट हो जाए। तो इसको हमने इस तरीके से इसमें सेट कर दिया है। ये पूरा का पूरा इस तरीके से सेट हो गया है। अब ये एक्टिवेटेड कार्बन मैंने नहीं फिल किया है, मुझे जरूरत नहीं है, लेकिन आप चाहें तो इसमें एक्टिवेटेड कार्बन फिल करके इसको यहाँ लगा करके और इसमें आप इसको फिक्स कर सकते हैं। इस तरीके से ये फिक्स होने के बाद आप इसको या तो लिटा करके या खड़े होकर के इसको और मिनिमम पे चला दीजिए। लगभग आधे घंटे के अंदर अंदर आपके पूरे रूम के अंदर जितनी भी स्मॉग है या जितने भी डस्ट पार्टिकल्स हैं वो सारे के सारे रिमूव हो जाएंगे, और आप एटलीस्ट अपने कमरे के अंदर जहां आप बैठे हैं वहां पर आपको क्लीन और नीट एयर आपको मिलेगी, और आप जो दिल्ली की अभी करंट पोजीशन है उससे थोड़ा बच सकते हैं। दिस इज़ नॉट द अल्टीमेट सॉल्यूशन, बट दिस इज़ a very good solution at least to handle this situation right now. Thank you.